नमस्कार दोस्तों, मैं बहुत ही बढ़िया एक प्रोडक्ट लेके आया हूँ। जो भाई बहन मोबाइल यूज़ करते हैं उनके लिए ये प्रोडक्ट बहुत ही काफ़ी यूज़फुल हो सकता है। तो दोस्तों मैंने लेके आया हूँ केबल प्रोटेक्टर। अक्सर दोस्तों मोबाइल केबल का शिकायत रहता है कि टूट जाता है, बैंड हो जाता है, तो ये आपको हेडफोन और डेटा केबल में प्रोटेक्ट कर सकता है। देख सकते हैं इसको लगाना बहुत ही सिंपल है दोस्तों। ये देख सकते हैं हमने अपना डेटा केबल में लगाया हुआ है, ताकि इस तरह का कैसे भी आप मोड़ दें इसको कुछ नहीं होता है। और इस तरह से तो ये रहेगा, बहुत ही बढ़िया है दोस्तों। ये आपको कोई भी भाई बहन ले सकते हैं। तो दोस्तों ऐसे वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ताकि मैं इस तरह का वीडियो बनाते रहूँ, नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो और जिनको लेना होगा वो मिल जाएगा, मात्र 30 रुपये का है दोस्तों। 4 पीस आते हैं, 2 डेटा केबल में लग जाएगा। तो आज के वीडियो में बस इतना है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।